Hello everybody, most welcome to Class Apart, your own favorite channel, and most welcome to your English Educator session. So bachcho, I am back again with yet another video on Class Apart, theek hai? Aur aaj hum bachcho karne wale hain chapter number 4 of, no not 4 actually, chapter number 5 of your textbook which is Honeycomb. तो आज हम लोग ये यू नो टेक्स्ट बुक का चैप्टर नंबर 5 करने वाले हैं. द नेम ऑफ द चैप्टर इज क्वालिटी. एंड वेल, जस्ट टू लेट यू नो, ये जो चैप्टर है ये एक थोड़ी सी, मैं आपको इंट्रो दे देती हूँ. ये एक छोटी सी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है, बट इसका जो मीनिंग है, जो मैसेज विच दे वांट टू कन्वे थ्रू दिस स्टोरी इज इमेंस, इज वेरी वेरी बिग इंडीड. एंड इट ऑल्सो गिव्स यू, इट ऑल्सो टेल्स यू अबाउट द changing scenarios, how things have changed and how prices have gone up and the qualities have gone down, and how everything has changed to more of a show off now compared to what it used to be earlier. ठीक है, सो ये जो चैप्टर है बच्चों, ये है एक स्टोरी. द स्टोरी इज बेसिकली बेस्ड इन लंडन. सो ये चैप्टर है बेसिकली एक पुराने शू मेकर का. ठीक है, सो उनका एक शॉप रहता है जहाँ पे वो लेदर के शूज़ बनाते हैं, और जो ऑथर है स्टोरी का, ही यूज़ टू रेगुलरली गो देयर सिंस, आई मीन उसके डैड भी उसी शॉप से शूज़ लेते थे. वो भी मतलब छोटा यंग एज से ही यूज़ टू गो एंड गेट हिज शूज़ बूट्स बेसिकली फ्रॉम देयर. ही यूज़ टू गेट हिज बूट्स डन फ्रॉम देयर. तो वहाँ से हैंडमेड बूट्स ही यूज़ टू गेट फ्रॉम देयर. सो नाउ सडनली, now basically ye jo story hai, the author tells how times change and how with the time the companies or the firms or the big so called brands take over, and how these brands increase the prices, charge a lot, but basically the quality goes down, and how these so called branded businesses have affected the local market, the local vendors and the people who used to originally come with a particular art. मतलब shoemaking is an art, beach shoe, मतलब ये basically ये story हर जगह के लिए लागू होती है. आप छोटे छोटे अब देख लें street vendors, ये जो बेचते हैं सब्जियाँ वब्जियाँ बेचते हैं, ये जो local चीज़ें जो बेचते हैं, तो you know with so many brands and so many international stuff, with the marketing and jazz coming in, how these local vendors, how their business gets affected and how people get attracted to this so-called brand market, and how this brand market basically makes the people pay more but in return gives a lesser quality. So वही है ये story. It's a short story, मतलब बहुत लंबी नहीं है, but इसका meaning है. सो बच्चों, लेट्स वेरी क्विकली गो अहेड एंड यस, इफ यू वांट टू एस, अगर आप जीतना चाहते हो अपने स्कूल में, इफ यू वांट टू बी द टॉपर, डोंट फॉरगेट टू बाय द अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन यूजिंग माय कोड SOS10 टू गेट फ्लैट 10% डिस्काउंट. चलो बच्चों, मोस्ट वेलकम टू माय सेशन. यू ऑल नो माय नेम बाय नाउ. आप लोगों ने मुझे अनअकैडमी क्लासिक्स पे देखा ही होगा. मेरा नाम है सोनम सूदन, आई एम योर इंग्लिश एजुकेटर एंड आई कम विद 4+ years ऑफ लर्निंग एक्सपीरियंस. ठीक है, सो बिफोर आई गो हैड गाइज, आई वांट टू टेल यू ऑल अन अकेडमी क्लास 6 का टेलीग्राम चैनल. अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए. ये है इसका लिंक, और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, तो गो हैड एंड ज्वाइन दी चैनल. देन बच्चों, आई वांट टेल यू अबाउट बग्स बाउंटी. सो बग्स बाउंटी क्या है? अगर आपको किसी भी एडुकेटर का कॉन्टेंट इन अप्रोप्रिएट लगता है, यू ऑलवेज कैन गो एंड कंप्लेन, रजिस्टर कंप्लेन अगेंस्ट दैट एडुकेटर. एंड yeah, that's about it. It's kabhi link description box mein. Then here it is, something very very important for you all, which is ask a doubt. To ask a doubt ek aisa feature hai bachcho, jahan par aap ghar baithe baithe unlimited doubts pooch sakte hain, aur aapko jawab milenge high quality video solutions in English and Hindi. theek hai, aur aapko jo solutions milenge wo bahut hi instantly milenge aur bahut hi accurate honge, and aapko milega apni homework ke liye assistance. And yes, how do you use ask a doubt? To aapko jana hai Unacademy app par, you have to click on ask a doubt. Click karne ke baad mein aap ek picture khinchiye apne doubt ka. Picture khinchne ke baad mein aap us picture ko crop kare, crop karne ke baad mein aap subject match kar de, and uske baad mein aap apna question bhej de, and within no time you will get an answer.
चलिए बच्चों, ये है ऑथर बेसिकली जो हमें स्टोरी सुना रहे हैं, ठीक है। ये उनकी यंग एज के टाइम पे, ये जेसलर ब्रदर्स, ये पुरानी उनकी शॉप थी जहाँ पे वो हैंडमेड बूट्स बनाते थे विद वेरी गुड क्वालिटी लेदर, विद इमेंस क्राफ्ट्समैनशिप दे यूज टू मेक दीज बूट्स। और इनके ये जो ऑथर है, इनके डैड भी उसी शॉप से शूज़ लेते थे। सो द नेम ऑफ द चैप्टर इज क्वालिटी, बट ironically it only explains you how the quality has deteriorated over a period of time considering with all the jazzy brands coming in, theek hai। So yeah, let's go ahead bachcho। Okay, chaliye jaisa hamesha hota hai main chapter ko line by line padungi and then I will explain you। I so wish ki aap log yahan par hote to hum log discussion karte, but because it's a recording I can't see you all, so that's how we're going to go। Okay, I knew him from the days of my extreme youth because he made my father's boots। ठीक है, सो ये बात हो रही है जेसलर ब्रदर्स, मतलब जो शू मेकर हैं उनकी बात हो रही है कि मैं उनको, ब्रदर इज सेइंग कि मैं उनको अपने बहुत ही बचपन से जानता था क्योंकि मेरे डैड उनसे शूज़ बनवाते थे। सो ही लिव्ड विद हिज एल्डर ब्रदर इन द शॉप विच वॉज इन अ स्मॉल बाय स्ट्रीट इन अ फैशनेबल पार्ट इन लंडन। तो लंदन में बाय स्ट्रीट मतलब छोटी सी एक गली सी थी, गली के साइड में गली, वहाँ पर वो रहते थे अपने जो शू मेकर हैं वो अपने ब्रदर के साथ, बेसिकली जेसलर ब्रदर्स की शॉप है। तो ये मिस्टर जेसलर की बात हो रही है, वो अपने ब्रदर के साथ में रहते थे उस शॉप में, और छोटी सी एक गली थी इन अ वेरी फैशनेबल पार्ट इन लंदन। द शॉप हैड अ क्वाइट डिस्टिंक्शन, तो मतलब शॉप में अपनी एक अलग टाइप की वो शॉप थी, अपने में ही वो शॉप एक अजूबा थी। देयर वर नो साइंस अपॉन इट अदर देन द नेम ऑफ द जेसलर ब्रदर्स। तो उसके ऊपर उस शॉप पर कुछ मतलब साइंस नहीं बने हुए थे, कोई जैजी नहीं। सो बेसिकली क्या होता है ना कि अगर आप आजकल जाएं मार्केट में, आप किसी भी शॉप के अंदर घुसे, तो सबसे पहले तो आप देखेंगे कि जो शॉप है वो इतनी मतलब उसके अंदर ये शीशे लगे होंगे, ये लगा होगा, कुछ ब्यूटिफाई किया होता है शॉप को, तब जाकर वहाँ पे कस्टमर्स आते हैं। लेकिन ये ऑथर बता रहा है कि वो जो शॉप थी वो मतलब अपने में अलग थी, सिंपल सी शॉप थी, कुछ भी, कोई वहाँ पे साइंस, नो कलर्स, वेरी सिंपली मेड शॉप, सिर्फ नाम था उस पर जेसलर ब्रदर्स। एंड इन द विंडो अ फ्यू पेयर्स ऑफ बूट्स, बस ये देख लीजिए जैसे आपको दिख रहा है यहाँ पे, बस ये आपको विंडो दिखेगी, वहाँ पे कुछ बूट्स दिखेंगे, सिंपल सी शॉप है, कुछ ब्यूटिफाइड नहीं है, बस लिखा हुआ है, नाम लिखा है जेसलर ब्रदर्स, ठीक है। देर वॉज नो साइन अपॉन इट अदर दैन द नेम ऑफ जेसलर ब्रदर्स एंड इन द विंडो अ फ्यू पेयर्स ऑफ बूट्स। ही ओनली मेड वॉट वॉज ऑर्डर्ड एंड वॉट ही मेड नेवर फेल्ड टू फिट। सो बेसिकली ये जो जेसलर ब्रदर्स थे, ये ऑन ऑर्डर ही बूट्स बनाते थे, और जो वो बनाते थे वो कभी ऐसा हो ही नहीं सकता कि इट वुड फेल टू फिट, मतलब वो हमेशा फिट होगी। इट्स जस्ट अ सेकेंड, आई फॉरगॉट माय टम्बलर ऑफ वाटर, एंड मेरे गले में इतनी दर्द है दैट इफ आई स्टार्ट स्पीकिंग माय थ्रोट स्टार्ट्स टू पेन एंड आई कैन नॉट डू विदाउट ड्रिंकिंग हॉट वाटर टाइम एंड अगेन। सो लेट मी सिप इन सम वाटर। What a piece. Okay. To make boots, such boots as he made, seemed to me then and still seems to me mysterious and wonderful. So author is saying कि जैसे shoes वो बनाते थे तब भी और अब भी मुझे मतलब तब भी लगता था और अब भी लगता है कि वो तो मतलब mystery थी और कितना wonderful था, मतलब इतने अच्छे quality के shoes कोई बना ही नहीं सकता। So that's what the author is trying to say. I remember well my shy remarks one day while stretching out to him my youthful foot. तो author कह रहे हैं कि मुझे याद है कि मैंने एक shy remark pass किया था, जब मैं मतलब अपने youth में था तो मैंने अपना पैर आगे करके उनको दिखाया और मैंने इसे बड़ा ही shy सा remark pass किया। It's very normal, right? We all just feel shy during our youth. अरे मेरे को पैर ऐसे लग रहे हैं, अरे I just look so awkward. You know, for everything you just feel shy during our youth. So he's saying he, I remember while stretching out my youthful foot, isn't it awfully hard to do, Mr. Jessler? And his answer given with a sudden smile from out of the redness of his beard. It is an art. Okay. So, बच्चों मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पे जो ये आप देखोगे ना ऐसे, it is an art. Basically, ये एक German sort of English में लिखा हुआ है और ये सिर्फ उनके टोन को मैच करने के लिए ऐसे यूज़ किया गया है। मैं आपको इन स्टेटमेंट्स को ट्रांसलेट करके प्रॉपर इंग्लिश में बताऊंगी, ठीक है।
सो बेसिकली ऑथर इज सेइंग कि मैंने अपना पैर आगे किया यू नो ड्यूरिंग माई यूथ एंड मैंने पैर आगे करके दिखाया कि ये देखो मतलब इजंट इट कितना ऑकवर्ड होता होगा और कितना मुश्किल होता होगा. सो देन जो मिस्टर जेस्ले ही सेज इट इज एन आर्ट कि ये तो एक आर्ट है, मुश्किल है बट इट्स एन आर्ट. ओके चलिए. इट वॉज नॉट पॉसिबल टू गो टू हिम वेरी ऑफन. हिज बूट्स लास्टेड टेरिबली. Having something beyond the temporary, some a sense of boot stitched into them. So basically the author is saying कि भाई उनके पास बार बार जाना तो मुमकिन था ही नहीं. क्यों नहीं मुमकिन था? क्योंकि जो वो शूज़ एक बार ही बनाते थे वो बहुत देर तक टिकते थे, वो फटते ही नहीं थे. उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी होती थी दैट दे वुडंट जस्ट आई मीन लास्ट फॉर अ लेस अमाउंट ऑफ टाइम. They would last very, very long. Unki quality itni achhi hoti thi. And there was something beyond the temporary. So what the author is saying is ki wo temporary nahi hote the. It was beyond the temporary. Some a sense of boot stitched into them. Aur aise lagta tha jise jise agar aap dekho jo freshly made books hoti hain ke pages mein there's a smell in that pages, right? Which just makes you just feel ki are ye to bas abhi abhi bani ek book hai. तो वैसे ही वो शूज़ बिल्कुल फ्रेशली मेड लेदर के होते थे. तो उनके अंदर एक सेंस होता था. सेंस इज लाइक एन ओरा, अ स्मेल ऑफ इट्स ओन. ठीक है. वन वेंट इन नॉट एज इन टू मोस्ट शॉप्स बट रेस्टफुली एज वन एंटर्स अ चर्च. ठीक है. तो वो कह रहे कि नाउ बेसिकली द ऑथर इज ट्राइंग टू डिस्क्राइब हिज शॉप. तो अभी ऑथर ने उनके काम को डिस्क्राइब किया, अभी ऑथर उनकी शॉप को डिस्क्राइब. ओके ना ऑथर इज सेइंग तो उनकी जो शॉप थी उसके अंदर बंदा ऐसे जाता था आराम से पीसफुली जैसे आप किसी चर्च में जा रहे हैं. ठीक है. ऑन दी सिंगल वुडन चेयर वेटेड. तो वहाँ पर एक सिंगल वुडन चेयर एक पड़ी होती थी, वहाँ पर आप बैठो वेट करो. अ गटरल साउंड एंड द टिप टैट ऑफ हिज स्लिपर्स बीटिंग द नैरो वुडन स्टेयर्स एंड ही वुड स्टैंड बिफोर वन विदाउट अ कोट अ लिटिल बेंट इन leather apron with sleeves turned back blinking as if awakened from some dream of boots. बहुत ज़्यादा हो गया ना, मैं समझाती हूँ. रुको. तो basically author compare कर रहे हैं उनकी shop को एक church से. मतलब उनकी जो shop थी वहाँ पर कुछ ज़्यादा jazzy नहीं होता था. jazzy something stylish, इतना ज़्यादा कुछ stylish नहीं होता था उनकी shop में. तो उनकी shop में एक single wooden chair लगी हुई थी जहाँ पर आप जाओ बैठो wait करो. ठीक है. तो क्या गटरल इज लाइक अ कोर्स साउंड, अ गटरल साउंड एंड द टिप टैट. टिप टैट इज लाइक टक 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 टक. तो जैसे आप वहाँ पे जाओ बैठो तो वो ऊपर से सीढ़ियों से उतरते हुए आते थे, टक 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 उनकी चप्पलों की आवाज़ आती थी. आते थे वो उतरते थे आपके सामने, वो खड़े हो जाते थे और उन्होंने क्या होता ऐसे बेंट, क्योंकि जब विद एज यूजली यू नो ओल्ड पीपल दे वो जस्ट स्टूप लाइक दैट. सो वैसे वो बेंट हो जाते थे. ठीक है. बेंट लिटिल बेंट उनका फिगर था. उन्होंने एक लेदर एप्रन पहना होता था जिसकी स्लीव्स फोल्डेड होती थी. ठीक है. ब्लिंकिंग और वैसे करके आपको ब्लिंक करके देख रहे होते थे, मतलब टिपिकल ओल्ड फिगर डिस्क्राइब किया. अभी आगे मैं आपको पिक्चर दिखाऊंगी, समझ आ जाएगा. ब्लिंकिंग एज इफ अवेकंड फ्रॉम सम ड्रीम ऑफ बूट्स. तो ऐसे वो ब्लिंक करके, जैसे होता है ना बंदा सो के उठता है तो यू विल जस्ट कि बंदा ब्लिंक कर रहा होता है एज इफ आप अभी भी सपने से नींद से उठो, तो वैसे वो अपनी आईज को ब्लिंक कर रहे. And I would say, how do you do, Mr. Jessler? तो अभी इनने उनकी शॉप की डिस्क्रिप्शन दे दी, मिस्टर जेस्लर की डिस्क्रिप्शन दे दी, उनके काम की डिस्क्रिप्शन दे दी. ठीक है. तो अब कॉन्वर्सेशन स्टार्ट हो गई है ऑथर में मिस्टर जेस्लर. एंड आई वुड से, हाउ डू यू डू मिस्टर जेस्लर, कुड यू मेक मी अ पेयर ऑफ रशियन लेदर बूट्स. ठीक है. सो देन ये ऑथर उनको पूछते थे ओके कैसे हो आप मिस्टर जेस्लर, सो कैन यू मेक मी अ पेयर ऑफ रशियन लेदर बूट्स. विदाउट अ वर्ड ही वुड लीव मी रिटायरिंग whence he came. So whence is होता है जहाँ से. whence का मतलब होता है from where. For example, I can say whence does he derive his power from. So यानी कि वो कहाँ से अपनी power derive करते हैं. So leaving me retiring मतलब मुझे छोड़ के वापस चले जाते थे जहाँ से वो आए होते थे. Or into the other portion of the shop and I would continue to rest in the wooden chair inhaling the scents of incense of his trade. So basically incense का मतलब होता है अगरबत्ती. तो ऑथर ने उनकी शॉप को कंपेयर किया है एक चर्च से. तो कोई भी जो ऐसी जगह होती है जहाँ पे पूजा पाठ होता है वहाँ पे इंसेंस की स्टिक्स तो जलती ही हैं, अगरबत्ती तो जलाई जाती है ना. सो बेसिकली द ऑथर इज़ कंपेयरिंग
सो उनकी शॉप के अंदर एक लेदर की स्मेल रहती थी हमेशा, राइट, बिकॉज लेदर की शॉप है, लेदर शूज बनते, लेदर की स्मेल तो होगी. सो लेदर की स्मेल रहती थी. तो वॉट द ऑथर इज सेइंग इज ही इज कंपेयरिंग दैट लेदर स्मेल टू द इंसेंस ऑफ हिज ट्रेड. इंसेंस मतलब अगरबत्ती की खुशबू. जैसे आप किसी मंदिर में जाओगे वहाँ पर आपको अगरबत्ती की खुशबू आएगी या चर्च में आएगी, उसी तरीके से उनकी शॉप को, जिनको बेसिकली ऑथर एक चर्च से कंपेयर कर रहे हैं, उनकी शॉप के अंदर वो लेदर की स्मेल आती थी. ठीक है. सो जैसे ही उनको बोलना, उन्होंने अपना ऑर्डर प्लेस किया ऑथर ने, एंड मिस्टर डेसलर वुड गो, एंड वो या तो शॉप की दूसरे पार्ट में चले जाएंगे या फिर वो जो हैं जहाँ से वो आए थे वहीं चले जाएंगे, और उनके शॉप के अंदर वो इंसेंस मतलब एक लेदर की स्मेल आती रहती थी. ओके, सो हियर इट इज. ये देखो बच्चों, ये मिस्टर जेसलर हैं, ये ऑथर हैं. ऑथर अपना पाउंड जो है लग के दिखा रहे हैं कि ये देखो भाई, ये मेरे पाउंड का साइज है. एंड ही इज सेइंग कि भाई रशियन लेदर के मुझे बूट्स चाहिए. अब ये देखो, ये मिस्टर जेसलर ने एप्रन पहना हुआ है, यू नो एन ओल्ड मैन. अब देख रहे हो इनका काइंड ऑफ बेंट बॉडी है, और उनके देखो हाथ में ने स्लीव्स अपनी फोल्ड कर रखी हैं, और ये है वुडन चेयर. उनकी शॉप सिंपल सी शॉप है. ये वो सीढ़ियाँ हैं जहाँ से वो उतर के आए हैं. सो बेसिकली अभी तक हमने इतना देखा है, अभी ऑथर अपनी यूथ की बात बता रहे हैं, फ्लैशबैक में चल रही है स्टोरी, यूथ की बात बता रहे हैं कि जहाँ पे वो जाते थे उनकी शॉप में, और इस तरीके से वो अपना ऑर्डर देते थे. ठीक है जी, क्लियर हो गया, लेट्स गो है. ओके, सून ही वुड कम बैक होल्डिंग इन हिज हैंड अ पीस ऑफ गोल्ड ब्राउन लेदर विद आईज फिक्स्ड ऑन इट. He would remark, "What a beautiful piece!" Then I too had admired it. He would speak again. When do you want them? Okay. So first of all, बच्चों मैं आपको फिर से बता देती हूँ, ये जो आपको ऐसे दिख रहा है ना, ये proper English spellings आपको नहीं लग रहे होंगे, but ये basically उनके accent को copy करके लिखा गया है, but है ये English ही, तो मैं आपको translate करके बता. तो जैसे ही अब बात आती है, जैसे ही ऑथर ने उनको ऑर्डर दिया, तो वो फटाफट वापस आए, उन्होंने गोल्ड ब्राउन लेदर पकड़ा था अपने हाथ में. विच अपेरेंटली इज द रशियन लेदर जो बेसिकली ऑथर ने ऑर्डर किया है. तो वो लेदर लाते थे वहाँ से, लेकर आए, और उसके बाद उनने दे वुड रिमार्क, देन मिस्टर जेसलर वुड रिमार्क, व्हाट अ ब्यूटीफुल, ये देखो मतलब कितना सुंदर लेदर है. ठीक है, तो देन व्हेन डू यू वांट देम, आपको वो शूज कब चाहिए. तो देन ही वुड एंड आई वुड आंसर, ओ एज सून एज यू कन्वीनियंटली कैन, तो जितनी जल्दी आप बना सकते हो उतनी जल्दी मुझे बनाकर दे दो. एंड ही वुड से टुमारो फॉर्टनाइट. सो ही सेज कि ठीक है भाई, मैं आपको कल ही बनाकर दे दूंगा. और इफ ही वर हिज एल्डर ब्रदर, आई विल आस्क माई ब्रदर. तो कह रहे हैं कि दोनों जेसलर ब्रदर्स बाय दो भाई थे, या तो वो होते थे या उनका छोटा ब्रदर होता था. तो अगर तो वो उनका यू नो एल्डर ब्रदर होता, जो भी यहाँ पर हैं, ये छोटे ब्रदर की बात हो रही है, अगर ये उनके एल्डर ब्रदर होते, अगर ये नहीं उनके एल्डर ब्रदर होते, तो वो बोलते थे कि भाई आई लास्ट माई ब्रदर. तो बेसिकली दोनों भाई जो हैं वो शूज़ का काम करते हैं. चलिए, देन आई वुड मर्मर थैंक यू, गुड मॉर्निंग मिस्टर जेसलर. सो बस देन विश करके ऑथर वुड लीव. सो बेसिकली आप ये विजुलाइज कर लें कि ये जो कहानी ऑथर बता रहे हैं, ये उनके फ्लैशबैक में चल रही है. इज ट्राइंग टू रिकलेक्ट रेमिनिस द मेमोरीज कि भाई जैसे वो बचपन से जिस मिस्टर जेसलर से वो अपनी शूज लेते थे, इज ट्राइंग टू रेमिनिस द मेमोरीज. रेमिनिस का मतलब होता है टू रिकलेक्ट, टू रिमेम्बर, याद करना. ओके, देन वो उनको विश करते थे एंड चले जाते थे. गुड मॉर्निंग ही वुड रिप्लाई स्टिल लुकिंग एट द लेदर इन हिज हैंड. तो सोचो कि उनको लेदर मतलब यू नो द ऑथर इज ऑनली ट्राइंग टू टेल कि उनको कितना प्यार था अपने काम से. सो इट्स लाइक एक बंदे में जब आर्ट होता है ना, यू जस्ट लव एवरीथिंग अबाउट दैट आर्ट. ना उनके अंदर वो आर्ट था ऑफ मेकिंग लेदर शूज, तो उनको लेदर की क्वालिटी की पहचान थी. सो यू नो ही इज सो एंग्रॉस्ड इन द ब्यूटी ऑफ दैट लेदर दैट नथिंग एल्स जस्ट मैटर्स टू हिम. ठीक है, चलो. एंड एज आई मूव टू द डोर, आई वुड हियर द टिप टैट ऑफ हिज स्लिपर्स गोइंग अप दैट स्टेयर्स टू हिज ड्रीम ऑफ बूट्स. सो बेसिकली ऑथर कह रहे हैं कि फिर मैं जब चले जाता था शॉप से, तो मुझे सुनाई देता था कि वो अपनी सीढ़ियों से ऊपर चढ़ के जा रहे हैं, ठीक है, इन टू हिज ड्रीम ऑफ बूट्स. प्रॉब्ली ऊपर उनके वेयर हाउस ही कुछ होगा जहाँ पर वो बनाते होंगे. आई कैन नॉट फॉरगेट दैट डे ऑन विच आई हैड ओकेजन टू से टू हिम, मिस्टर जेसलर, that last pair of boots creaked, you know.
से ऑथर कह रहे हैं कि वैसे तो उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी होती थी कि कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आती थी, बट एक बार मुझे प्रॉब्लम आई थी और मुझे वो बिल्कुल प्रॉपरली याद है, बिकॉज कोई चीज़ जो कभी कभी होती है आपको याद रहती है. सो ही सेज कि यू नो मैं एक बार ही गया मिस्टर जेसलर के पास, ऑथर सेज मैं गया डॉक्टर मिस्टर जेसलर डॉक्टर मिस्टर जेसलर के पास. आई टोल्ड हिम यू नो दैट लास्ट पेयर ऑफ शूज़ जो मैं आपसे लेकर गया था वो क्रीक्ड, उनमें से आवाज़ आ रही थी. He looked at me for a time without replying, as if expecting me to withdraw or qualify the statement, then said, "It shouldn't have creaked." So basically, kya hua? Because Mr. Jessler was so very sure of the quality of the boots that he made, so he was expecting ke shayad author apna statement wapas le lega, but then he looked at me and he said, "Hona to nahi chahiye tha, kyun ho raha? It shouldn't have creaked." तो ऑथर वापस क्या कहते हैं, इट डिड आई एम अफ्रेड यू गॉट देम वेट डे बिफोर दे फाउंड. ओके नाउ ये क्या लिखा है बेसिकली मिस्टर जेसलर क्या बोल रहे हैं, यू गॉट देम वेट बिफोर दे फाउंड देमसेल्व्स. तो कह रहे हैं कि शायद तुमने उनको ज़रूरत से पहले ही गीला कर दिया, शायद तभी वो ख़राब हो गए. मिस्टर जेसलर ये बोल रहे हैं. ऑथर सेज आई डोंट थिंक सो, मुझे तो नहीं लगता. एंड दैट ही लोअर्ड हिज आईज एज इफ hunting for the memory of that boots and I felt sorry I had mentioned this great thing. तो अब क्या हुआ कि जैसे ही मिस्टर टेस्लर को पता चला कि उनके बनाए हुए जूते में क्वालिटी नहीं है, थोड़ा सा ख़राब है, तो अब वो ट्राइज ट्राइंग टू रिमेंबर कि मैंने ऐसा क्या गलत किया था कि यू नो वो चीज़ वो द शूज़ वॉन्ट एज गुड अ क्वालिटी. एंड देन रिस्पॉन्स और इट मिस्टर टेस्लर से देन गेट देम बैक ही सेड आई विल लुक एट देम. Some boots, he continued slowly, are bad from birth. If I can do nothing with them, I'll take them off your bill. So Mr. Tesla says ki koi baat nahi, aapko shoes le aana wapas. Agar kuch joote nahi hote hain sahi, shayad jaise unki banavat hi sahi nahi hoti hai, no problem. Agar main unko theek nahi kar paunga, to main unke paise aapke bill se hata dunga. Right? So imagine the kind of service that Mr. Tesla gives. The kind of honesty with which he runs his business, the kind of art that he has, it's immense, it's abundant. Okay, once only, I went absent-mindedly into his shop in a pair of boots bought in an emergency at some large firm. तो author कह रहे हैं कि एक बारी, सिर्फ एक ही बारी गलती से ऐसा हो गया था कि मैंने किसी और ब्रांड के जूते पहन के जो मैंने कहीं जल्दी में कहीं से खरीद लिए थे, मैं उनकी शॉप में चला गया. He took my order without showing me any leather, and I could feel his eyes penetrating the inferior covering of my foot. At last, he said, "Those are not my boots." तो सोचो कि उनकी मिस्टर टेस्लर को कितनी पहचान है अपने quality of shoes की. तो author जब गलती से कहीं और किसी और brand के जूते पहन के उनकी shop में चला गया, तो मिस्टर टेस्लर वो so lost, मतलब वो इतने ध्यान से देख रहे थे क्या पहना हुआ है इसमें, बिकॉज उनको पहचान है कि क्या अच्छी क्वालिटी है क्या बुरी क्वालिटी है. देन फाइनली मिस्टर जेसलर सेड दोज आर नॉट माय बूट्स, मतलब वो मेरी क्वालिटी के, बिकॉज मेरे बनाए हुए जूते तो नहीं है, बिकॉज ऑब्वियसली उनको पता तो है अपने कस्टमर का कौन उनके पास आता है कौन नहीं. द टोन वॉज नॉट वन ऑफ एंगर नॉर ऑफ सोरो नॉट इवन ऑफ कंटेम्प्ट. सो ऑथर कह रहे हैं कि वो गुस्से की टोन भी नहीं थी, वो सोरो दुख की भी नहीं थी, वो कंटेम्प्ट इज गुस्से की भी नहीं थी. But that was, but there was in it something quite that froze the blood. तो कह रहे हैं कि यार इतना गुस्सा ना दुख था उनको, लेकिन उस बात में कुछ तो बात थी जिस तरीके से उनने वो बात करी. He put his hand down and pressed a finger on the place where the left boot was not quite comfortable. तो ऑफ कोर्स मिस्टर जेसलर ने क्या कि जैसे उन्होंने उनको ऑथर को जूता पहना हुआ देखा, तो उन्हें ऐसे उंगली से दबाया उस जगह पर जहाँ पर ऑथर को वो बहुत अनकम्फर्टेबल था. It hurts you there, he said. Those big firms have no self-respect. And then, as if something had given way within him, he spoke long and bitterly. It was the only time I ever heard him discuss the conditions and hardships of his trade. तो अब क्या हुआ कि जैसे ही मिस्टर जेसलर को पता चला कि यू नो ये तो मेरे बनाए हुए जूते नहीं है, और उन्होंने देखा कि कितनी पुअर क्वालिटी के शूज़ हैं जो ऑथर ने पहने, इनका फिट कितना पुअर है, ये बने हुए कितने बेकार हैं. ओके तो मिस्टर जेसलर सेज ये बड़े बड़े फर्म्स
यू नो दे हैव नो सेल्फ रिस्पेक्ट, उनकी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं होती है. और फिर क्या होता है, धीरे धीरे जैसे ही मिस्टर रेस्ला ये बोलना शुरू करते हैं तो ऐसा लगता है कि यू नो ही जस्ट ओपन्स हिज हार्ट आउट. तो पहली बारी वो ऑथर के साथ में अपनी जो बिजनेस है उसकी डिफिकल्टीज के बारे में ऑथर को बताते हैं. लेट्स सी क्या बताते हैं. दे गेट इट ऑल ही सेड, दे गेट इट ऑल बाय एडवर्टीजमेंट नॉट बाय वर्क. सो मिस्टर जेसलर सेज कि ये जो बड़े बड़े फर्म्स हैं ना, बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, इनको काम की वजह से नहीं पैसा मिलता है, इनको पैसा मिलता है एडवर्टीजमेंट की वजह से, बिकॉज इनने इतनी ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट की होती है. दे टेक इट अवे फ्रॉम अस हु लव आवर बूट्स. ओके, इट कम्स टू दिस प्रेजेंटली आई हैव नो वर्क, एवरी ईयर इट गेट्स लेस, यू विल सी. सो अब ये क्या बोल रहे हैं मिस्टर जेसलर कि बेसिकली इन बड़े बड़े फर्म्स जो हैं, ये इनकी क्वालिटी तो कुछ होती नहीं है, सिर्फ एडवर्टीजमेंट कर करके ये सभी का सभी हमारा ट्रेड जो है, हमारा बिजनेस ले जाते हैं, ठीक है. एंड इसी की वजह से हमारा बिजनेस धीरे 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 कम होता जा रहा है, और हमारा बिजनेस आधे से भी कम रह गया है अब, और आप देख लेना हर साल हमारा बिजनेस कम होता जाएगा इसी की वजह से. एंड लुकिंग एट हिज लाइन फेस आई सॉ थिंग्स आई हैड नेवर नोटिस्ड बिफोर, बिटर थिंग्स एंड बिटर स्ट्रगल एंड व्हाट अ लॉट ऑफ ग्रे हेयर्स देयर सीम्ड सडनली इन हिज रेड बियर्ड. तो जैसे ही ऑथर ने ये बात सुनी उसको सडनली रियलाइज हुआ, अरे ओ माई गॉड. आई मीन इमेजिन, हम लोग कभी सोचते हैं, कभी हम कोई ब्रांड का कपड़ा खरीदने जाते हैं, डू वी एवर थिंक दिस थॉट नेवर इवन कम्स टू आवर माइंड कि यार व्हाट इज दिस ब्रांड बेसिकली डूइंग, राइट. सो ये हमारे दिमाग में कभी आता ही नहीं है. वही चीज ऑथर के साथ हुई. सो ऑथर यू नो जैसे देखता है तो उसको रियलाइज होता है कि यार अरे माई गॉड, रियली इट्स अ फैक्ट, ही इज एक्चुअली सच अ स्किल्ड पर्सन, एंड कितना हार्डशिप ही इज गोइंग थ्रू. He is going through such a financial crunch because ये बड़े बड़े brands आके which basically give us such a low quality का stuff लेकर देकर चले जाते हैं, and we have like you know we just go and buy, that's all, and which is so bad. Now as best I could I explained the circumstances of those ill-omened boots. तो वो कहते हैं कि जितना मैं कर सकता था ना, मैंने कोशिश की कि मैं उनको उस ill-omened मतलब जिसको बोलते हैं ना नैश पनौती, कहते हैं मैंने उन पनौती जूतों के बारे में जितना मैं हो सकता था मैंने मिस्टर डेस्लो को समझाया कि मुझे मजबूरी में खरीदने पड़े, मैं जल्दी में था या वॉट एवर. बट हिज फेस एंड वॉइस मेड सो डीप एन इम्प्रेशन दैट ड्यूरिंग द नेक्स्ट फ्यू मिनट्स आई ऑर्डर मेनी पेयर्स दैट लास्टेड लॉन्गर देन एवर, एंड आई वॉज नॉट एबल टू गो टू हिम फॉर ईयर्स, नियरली टू ईयर्स, गो टू हिम फॉर नियरली टू ईयर्स. तो कहते हैं कि जैसे ही मैंने नाउ It just pinched the author. Author को बहुत hurt हुआ कि यार really is this what he's going through. तो वो सुनते ही author ने क्या किया, फटाफट खूब सारे pairs जूतों के order कर लिए. अब क्योंकि उनके जूते इतनी देर तक टिकते थे तो क्या हुआ कि अगले दो साल तक author को जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी. तो दो साल तक he didn't go there. This time it appeared, okay, it was many months before my next visit to his shop. तो बहुत देर के बाद you know author went back to his shop. This time it appeared to be his elder brother handling a piece of leather. तो इस बारे में देखा कि उनका जो बड़ा brother था उनने leather पकड़ा हुआ था. तो now author says, now author goes into that shop. Well Mr. Jesla, I said, how are you? He came close and peered at me. I am pretty well, he said slowly, but my elder brother is dead. So अब क्या हुआ, उनके जो छोटे brother हैं जिनके पास author हमेशा जाया करते थे, उनकी death हो चुकी है. अब बहुत साल के बाद जब ऑथर उनकी शॉप में गए दोबारा, तो ही रियलाइज कि उनके एल्डर ब्रदर बताते हैं कि भाई उनकी तो डेथ हो चुकी है. सो हिज एल्डर ब्रदर इज डेड. एंड आई सॉ दैट इट वाज इनडीड हिमसेल्फ, बट हाउ एज एंड वैन. सो देन ऑथर से फिर ऑथर को एकदम लगता है अरे हाँ सही है, ये तो वो छोटे ब्रदर है ही नहीं, ये तो बड़े ब्रदर है. और उसको रियलाइज होता है कि कितने एज्ड हो चुके हैं वो. एंड नेवर बिफोर हैड आई हर्ड हिम मेंशन हिज ब्रदर. Much shocked, I murmured, "Oh, I'm sorry." Yes, he answered. He was a good man. He made good boots, but he is dead. So now, finally, author को पता चलता है. Author is shocked and he says, "Sorry, भाई, ठीक है. जैसे आप किसी की death के बारे में सुनते हो, that's what you say, right? That's the only way you could condole their death." Then
कहते हैं हाँ बहुत ही अच्छा इंसान था, बहुत अच्छे जूते बनाता था, बट वो मर चुका. एंड ही टच्ड द टॉप ऑफ हिज हेड वेयर द हेयर हैड गॉन एज थिन एज इट हैड बीन ऑन दैट ऑफ हिज पुअर ब्रदर टू इंडिकेट आई सपोज द कॉज ऑफ हिज डेथ. तो जो उनके बड़े ब्रदर हैं वैसे सिर पे हाथ रख के बताते हैं, इशारा करते हैं कि शायद उनको लगता है शायद वो मुझे इशारा करके बता रहे हैं कि उनके ब्रदर की डेथ हुई क्यों. नाउ फाइनली द कन्वर्सेशन स्टार्ट्स. Do you want any boots? And he held up the leather in his hand. It's a beautiful piece. तो उनके मिस्टर जेस्लर जो बड़े ब्रदर हैं वो बोलते हैं आपको कुछ शूज चाहिए क्या, ये देखिए लेदर का बहुत ही अच्छा पीस है. तो फिर दोबारा ऑथर आई ऑर्डर सेवरल पेयर्स, इट वॉज लॉन्ग बिफोर दे केम बट दे वर बेटर देन एवर, वन सिंपली कुड नॉट वेयर देम आउट एज सून आफ्टर आई वेंट अब्रॉड एंड सून आफ्टर आई वेंट अब्रॉड. तो अब क्या हुआ, खूब सारे जो है शूज ऑथर ने ऑर्डर कर लिए, अब ऑर्डर कर लिए तो फिर अब वो भी अब बहुत सारे उनके काफ़ी देर तक रहेंगे, और उसके बाद में ये सब करने के बाद में ऑथर जो है वो कहीं बाहर चले गए किसी और कंट्री में. ओके, इट वॉज अ ईयर बिफोर आई वॉज इन लंडन, आई वॉज अगेन इन लंडन. तो एक साल कहीं वो अब्रॉड रहे, बाहर रहे, और फिर वो एक साल के बाद दोबारा से लंडन में. And the first shop I went to was my old friend's. तो दोबारा जब author London में आए तो उनने वहाँ पर भी आके पहली shop जहाँ पर वो गए that was his friend's shop. ठीक है, मतलब रुक जाओ बच्चों. Okay, cool. That was his friend's shop. Okay. I had left a man of 60. I came back to one of 75, pinched and worn, who genuinely this time did not at first know me. अब क्या हुआ, जब ऑथर दोबारा यहाँ पर आए तो जो मिस्टर जेस्लर के बड़े ब्रदर थे वो और बूढ़े हो चुके थे, मतलब बहुत बूढ़े हो चुके थे. एंड नाउ ही वाज 75 इयर्स ऑफ एज, वेरी ओल्ड. नाउ ही वो ऑथर को रिकॉग्नाइज कर रहे थे कुछ, मतलब बहुत बूढ़े हो चुके थे. ओके, सो ही सेज डू यू वांट एनी बूट्स, आई कैन मेक देम क्विकली, आई हैव, इट्स अ स्लैक टाइम. स्लैक का मतलब होता है फ्री, ठीक है, स्लैक टाइम मतलब हाँ फ्री टाइम. तो कहते हैं कि तुमको, मिस्टर रेस्लर कहते हैं बड़े ब्रदर उनके, डू यू वॉन्ट, आपको बूट्स चाहिए. आई आंसर प्लीज प्लीज आई वॉन्ट बूट्स ऑल अराउंड एवरी काइंड. तो वो कहते हैं हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ऑथर सेज बिल्कुल मुझे हर टाइप के शूज दे दो. आई हैड गिवन दोज बूट्स अप वैन, ओके, आई हैड गिवन दोज बूट्स अप वैन वन इवनिंग दे केम, वन बाई वन आई ट्राइड देम ऑन. In shape and fit, in finish and quality of leather, they were the best I had ever, he had ever made. I flew downstairs, wrote a check, and posted it at once with my own hands. Okay. अब क्या हुआ कि उनके घर पे डिलीवर हो गए, ऑथर के घर पे जूते डिलीवर हो गए, ऑथर अपने घर चले गए ऑर्डर देकर. तो काफ़ी देर वेट किया, नाउ ही हैड गिवन अप, उनको लगा शायद जूते मेरे कभी आएंगे ही नहीं, बट फाइनली शूज आ गए. और एक एक करके उनने सभी के सभी जो हैं शूज पहने, उनने फिर चेक लिखा, चेक पर स्टैंप लगाकर, बिकॉज ही हैड टू पे फॉर द शूज, राइट. सो अ वीक लेटर पासिंग द लिल स्ट्रीट आई थॉट आई वुड गो इन एंड टेल हिम हाउ स्प्लेंडेडली द न्यू शूज फिटेड. तो उसने सोचा चलो मैं आज जाता हूँ, एक बार ऐसे कहीं पर जा रहे थे ऑथर, तो उनने सोचा चलो मैं जाता हूँ, मैं एक बार ही जाकर उनसे मिल लेता हूँ, मिस्टर डेस्लर को बता देता हूँ कि आपने जो मेरे लिए शूज़ बनाए थे वो कितने अच्छे से फिट हुए. But when I came to where his shop had been, his name was gone. अब वहाँ पर ऑथर जाकर क्या देखता है, जहाँ पर उनकी शॉप थी, जहाँ पर उनकी शॉप का नाम था, वो नाम चला गया है, वो बोर्ड उतर गया है. I went in very much disturbed. In the shop there was a young man with an English face. तो अंदर जाता है और अंदर जाकर देखता है कि अंदर जाकर एक आदमी है with an English face. मतलब English is basically इंग्लैंड के लोगों को इंग्लिश कहा जाता है, ठीक है. सो विद एन इंग्लिश फेस, मिस्टर जेस्लर इन, तो बोलते हैं मिस्टर जेस्लर, ऑथर पूछता है उस बंदे से, मिस्टर जेस्लर अंदर है क्या. नो सर ही सेड, नो बट वी कैन अटेंड टू एनी थिंग विद प्लेजर, वी हैव टेकन द शॉप ओवर. तो अब ये बंदा जो उस नई शॉप में है बोलता है कि नहीं, मतलब वो तो यहाँ पे नहीं है, बट हम आपको क्या चाहिए बताओ, हम लोग वील अटेंड टू यू. यस यस आई सेड, बट मिस्टर जेस्लर, ओ ही आंसर डेट. So, अब उसको पता चलता है कि ऑथर कहते हैं हाँ हाँ आप तो दे सकते हो, बट मिस्टर जेस्लर कहाँ है. सो ही हैज टू नो कि ही इज डेड. तो ऑथर इज शॉक्ड, डेड, बट आई ओनली रिसीव द बूट्स फ्रॉम हिज लास्ट वेंसडे वीक,
सो कहते कि मैंने अभी तो उनसे शूज डिलीवर हुए मुझे, उनके अभी तो शूज मिले। ओके सो ये देखिए, ये उनकी जो शॉप है, या ये नई शॉप ने ओवरटेक कर लिया है। देखो पूरी तामझाम से खूबसूरत सी शॉप बना ली है। अब ये ऑथर यहाँ पे आए हैं, यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे और ही कोई बंदा है। तो इट्स लाइक व्हाट इज गोइंग ऑन। अब देखो दैट मे बी अ बिट ओके। वेट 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 वेट, ओह आई थिंक आई मिस्ड आवर। हाँ ओके, दैट मे बी अ बिट फ्लावरी एज द सेइंग इज, बट आई नो माई सेल्फ, ही वॉज सिटिंग ओवर हिज बुक्स। हाँ तो बेसिकली बच्चों, उसमें मैंने एक लाइन मिस कर दी। उसमें जैसे ही ये ऑथर पूछता है इस बंदे को कि मिस्टर जेस्लर की डेथ कैसे हुई, तो ये कहता है ही स्टार्व्ड हिमसेल्फ टू डेथ। स्टार्व्ड का मतलब होता है आप भूखे मर जाते हो ना, जब भूख की वजह से मर जाना उसको कहते हैं स्टार्वेशन। सो ये बंदा इसको कहता है मिस्टर जेस्लर स्टार्व्ड हिमसेल्फ टू डेथ। कहते हैं स्टार्व, नाउ दिस गाय इज कंफ्यूज, स्टार्व्ड हिमसेल्फ टू डेथ मतलब। सो कहता है दैट मे बी अ बिट फ्लावरी एज द सेइंग इज, बट आई नो माई सेल्फ, ही वॉज सिटिंग ओवर हिज बुक्स डे एंड नाइट। To the very last you see, I used to watch him. Never gave himself time to eat, never had a penny in the house. All went in rent and labor. So basically, अभी बंदा जो है बता रहा है कि मिस्टर जेसलर जो थे वो सिर्फ और सिर्फ अपने काम में पूरा ध्यान देते थे। पूरा का पूरा पैसा वो अपने लेदर खरीदने में लगा लेते थे, उनका रेंट में, शॉप की रेंट में चला जाता था। उनके पास पैसे नहीं होते थे, वो इतने गरीब थे, उनके पास ही हैड नथिंग, ही डिडंट इवन हैव अ पेनी इन हिज हाउस। हाउ ही लिव्ड सो लॉन्ग आई डोंट नो। ही रेगुलरली लेट हिज फायर गो आउट, सो लेट योर फायर गो आउट मतलब आपकी पैसे खत्म हो जाना, मतलब आप यू आर इन अ फाइनेंशियल क्राइसिस। ही वॉज अ कैरेक्टर बट ही मेड गुड बुक्स, यस आई सेड ही मेड गुड बुक्स। तो कहते हैं कि यू नो ये जो नया इंग्लिश मैन है, जो ये जिस बंदे ने शॉप ओवरटेक कर लिए, कहते हैं कि हाँ हाँ मतलब वो बड़े ज़्यादा ना ही वो कभी एडवर्टाइज करते थे, ना ही वो कभी कुछ करते थे, बस अपना काम करते रहते थे। तो ऑफकोर्स आई मीन उनके पास इतना पैसा तो बचता नहीं था, इतना क्वालिटी, वो सिर्फ और सिर्फ पूरा टाइम लेदर में लगाते थे, सारा का सारा पैसा लेदर में चला जाता था, रेंट्स में चला जाता था। ही हार्डली हैड एनी मनी बट ही वॉज क्वाइट अ कैरेक्टर, मतलब काफ़ी कमाल के इंसान थे। कहते हैं बट बूट्स बहुत अच्छे थे। तो ऑथर भी कहते हैं हाँ ऑफकोर्स आई नो यूज टू मेक वेरी वेरी गुड बुक्स। दैट्स अबाउट इट बच्चों। ऑथर का नाम है जॉन गाल्सवर्दी। सो ऑफकोर्स ये जो स्टोरी है क्वालिटी, आई एम नॉट श्योर इफ आई वॉज एबल टू एक्सप्लेन यू द डेप्थ ऑफ द स्टोरी बट दिस एक्चुअली टेल्स कि कैसे इनकमिंग ब्रांड्स एंड सो कॉल्ड की वजह से जो है ये लोकल वेंडर्स हु यूज टू एक्चुअली बी सो स्किल्ड, उनका मार्केट, उनका बिजनेस, उनका स्किल कैसे हर्ट हुआ है, कैसे ख़त्म हुआ है, यही ये स्टोरी है। तो बच्चों अगर आपको इस चैप्टर के बारे में और भी डिटेल करना है तो आपको खरीदनी पड़ेगी अनअकैडमी की प्लस सब्सक्रिप्शन, जिसमें ये सभी फीचर्स हैं। आपको घर बैठे बैठे पढ़ने का मौका मिलता है, अनलिमिटेड एक्सेस है सभी कोर्सेज का, टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाएंगे, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन है, पूरा सिलेबस का कवरेज है, मेंटरशिप एंड गाइडेंस है, स्टडी मटेरियल है, प्रैक्टिस टेस्ट हैं, लाइव टेस्ट सीरीज हैं, बैच कोर्सेज हैं। और इसका प्राइस क्या है बच्चों, 2 साल 25,000, 18 महीने 20,000, 15 मंथ्स 18,000, और इस तरीके से इस सब्सक्रिप्शन का प्राइस है। नाउ इस पर मेरा कोड SOS10 यूज़ करने से आपको मिलेगा फ्लैट 10% डिस्काउंट, और आप पर मंथ बेसिस पर भी पे कर सकते हैं। देन बच्चों इज योर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, जहाँ पर आप क्या क्या फीचर्स हैं, यू हैव ए पर्सनल मेंटोर, यू हैव ए लाइव डाउट सॉल्विंग सेशन, वीकली रिपोर्ट कार्ड, Parent Connect, you have a study planner, and you have all the benefits of Plus subscription. और इसकी pricing क्या है, 24 months 48,000, 18 months 25,000, 35,000 sorry 15 months 32,000, तो अलग अलग months के हिसाब से इसकी pricing है। और यहाँ पर भी आप per month basis पर pay कर सकते हैं, and don't forget to use my code SOS10 to get flat 10% discount. Then बच्चों don't forget to download the Unacademy app. एंड वहाँ पर आप फ्री क्विजेज ले सकते हैं यूजिंग माई कोड SPSO10। चलिए बच्चों थैंक यू सो मच, डोंट फॉरगेट टू बाय द अनअकैडमी की सब्सक्रिप्शन यूजिंग माई कोड SOS10। बाय बाय बाय, लव यू ऑल, टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, इट वॉज लवली बींग विद यू ऑल।